क्या आपको अपनी जॉइंट्स की मूवमेंट में आवाज़ आती है, क्लिकिंग साउंड आती है और आप इस चीज़ से परेशान हैं? जॉइंट की मूवमेंट में से आवाज़ आना हमेशा किसी बीमारी को इंडिकेट नहीं करता है। इसके क्या रीज़न्स हो सकते हैं? पहला, हमारे जॉइंट के अंदर एक लिक्विड रहता है जिसको बोलते हैं साइनोवियल फ्लूइड। उसके अंदर कभी-कभी मूवमेंट पे एयर बबल्स बन जाते हैं जो पॉप करते हैं और उस वजह से आवाज़ आती है। सेकेंड रीज़न ये हो सकता है कि जोड़ के आसपास हमारे लिगामेंट्स रहते हैं, मसल्स रहती हैं। जब आप जोड़ की मूवमेंट करते हैं तो ये बोन्स के अगेंस्ट स्लाइड करके आवाज़ क्रिएट कर सकते हैं। तीसरा रीज़न ये रहता है कि जोड़ के अंदर जो हमारी ग्रीस की परत रहती है जिसको कार्टिलेज बोलते हैं, उसमें अगर घिसावट हो तो तब आपको क्रेपिटस या आवाज़ आना फील हो सकता है। जब तक आपको अपने जॉइंट्स की मूवमेंट में कोई स्टिफनेस नहीं है, पेन नहीं है और सिर्फ आवाज़ आती है, तो तब तक आपको टेंशन नहीं लेनी चाहिए अपनी जॉइंट्स की। बस स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज और रेगुलर कोई भी एक्सरसाइज आप कंटिन्यू कर सकते हैं। लेकिन यदि अगर आपको जॉइंट्स में पेन आने लगे आवाज़ के साथ, जॉइंट्स की मूवमेंट कम हो रही है, आपको स्टिफनेस फील हो रही है, स्वेलिंग है जॉइंट्स के अंदर, तब आपको ऑर्थोपेडिक सर्जन को कंसल्ट करना चाहिए। थैंक यू।